बहुत दूर एक छोटे से गांव में एक बुजुर्ग औरत रहती थी। उसकी आंखें अब धीरे धीरे धुंधली होने लगी थीं और उसके पास था सिर्फ एक टूटी फूटी झोपड़ी, कुछ सूखी लकड़ियां और बहुत सारी तन्हाई। इस दुनिया में उसके लिए कोई नहीं था, न कोई बेटा, न बेटी, न कोई जो उससे पूछता हो। हर सुबह वो जंगल जाती लकड़ी लेने, हर शाम खाली हाथ और भारी दिल लेकर लौटती। गांव वाले उसे पागल समझते, उससे दूर रहते और रास्ता बदलकर निकल जाते। एक दिन जंगल में लकड़ी चुनते हुए उसने झाड़ियों के बीच से एक धीमी कांपती हुई आवाज सुनी। कूं, कूं। उसने शुरुआत में अनसुना किया, लेकिन जब वो आवाज बार बार आई तो वह झुकी और देखा। एक नन्हा डरपोक जानवर कांपता हुआ सूखे पत्तों पर पड़ा था। उसने सोचा, ये कोई कुत्ते का बच्चा होगा, लेकिन जैसे ही उसने उसे अपनी गोद में उठाया, वह नन्हा जीव उसके दिल से जुड़ गया। वो उस छोटे से जीव को छोड़ नहीं पा रही थी और उसने उसे अपने घर ले जाकर बड़े प्यार से पाला। रोजाना वो उसे दूध पिलाती, गोद में रखकर प्यार जताती और उसके साथ खेलती। गांव वाले उसे देखकर मजाक उड़ाते, कहते, पागल हो गई है ये बूढ़ी। कोई कहता, शायद कोई भेड़िया है वो। पर वह जानती थी, ये कोई आम जानवर नहीं था। ये तो जंगल का राजा, एक शेर का बच्चा था। वक्त बीता, वो बच्चा बड़ा हुआ। अब वो शेर था, एक विशाल और शक्तिशाली प्राणी। लेकिन उसकी मां के लिए वह हमेशा वही नन्हा मासूम बच्चा था जो उसकी गोद में आकर चैन से सो जाया करता था। शेर अपनी मां की हर मदद करता, लकड़ी लाता, जंगल के खतरनाक जानवरों से उसकी रक्षा करता और कभी भी उसे अकेला नहीं छोड़ता था। उसके दिल में एक ही सोच रहती, कब उसके गांव वाले उसकी मां को वो इज्जत देंगे जो उसकी हकदार है। गांव वाले शेर से डरते थे, उसे पसंद नहीं करते थे। जब वो बच्चों के साथ खेलने जाता तो लोग उसे भगा देते। फिर एक दिन कुछ खूनी लुटेरे गांव में घुस आए, आग जलाने लगे, लोगों को मारने लगे और बच्चे तक नहीं बख्शे। पूरा गांव घबरा गया, चारों ओर चीख पुकार मची। तभी शेर की आंखों में एक आग सी जल उठी। वह दहाड़ता हुआ लुटेरों के सामने आया और एक एक करके उन्हें खदेड़ दिया। उसने बच्चों को बचाया, महिलाओं को छुपाया और अपने गांव की रक्षा की। अब वही गांव जो कल तक उसे जानवर समझता था, आज उसी की पूजा करने लगा। बूढ़ी औरत के घर के बाहर फूल और खाने के थाल रखे जाते हैं। बच्चे अब शेर के साथ खेलते हैं और वो औरत कभी अकेली नहीं रहती। शाम को जब सूरज धीरे धीरे डूबता है तो वह पेड़ के नीचे बैठती और शेर उसके पास आकर लेट जाता। वह उसके सिर पर हाथ फेरते हुए मुस्कुराती है। तू मेरा बेटा नहीं, मेरी पूरी दुनिया है।